बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी का स्पेशलिस्ट। अगर किसी को शदीद खांसी हो और गले में भी दर्द हो तो 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिक्स करके रात को सोते वक्त पी लें। पीने के बाद मरीज़ कुल्ली ना करें, वैसे ही सो जाए। 3 रातें मुसलसल ये अमल करने के बाद इंशाअल्लाह खांसी और गले की ख़राबी दूर हो जाएगी।